वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन। देश की चौथी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन, वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन, हिमाचल प्रदेश के एकमात्र स्टेशन लाइन अनौरा को मिली है, जो लगभग 130 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलेगी। ये देश की चौथी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन होगी। पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन नई दिल्ली से वाराणसी के रूट पर चलती है। वाराणसी पीएम मोदी का संसदीय निर्वाचन क्षेत्र है। दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन नई दिल्ली से कटरा के बीच चलती है। तीसरी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत पिछले दिनों ही हुई है। अहमदाबाद के पास स्थित गांधीनगर कैपिटल से मुंबई सेंट्रल के बीच चलती है। इसी ट्रेन की पिछले दिनों भैंस और गाय से टक्कर हुई थी। चौथी वंदे भारत ट्रेन नई दिल्ली को ऊना हिमाचल से जोड़ेगी।